अरे रे भाविश बच्चे, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? अरे अभी भैया मैं अपनी खिलौने की रखवाली कर रहा हूँ, चौकीदारी। अरे भाई क्यों, लेकिन ऐसा क्या हो गया? अरे भाई इधर आ जाओ, मैं तुमको सब बताता हूँ। हाँ भाई बताओ बताओ। शहर में चोरी के किस्से बहुत बढ़ चुके हैं, बच्चों के खिलौने चोरी हो रहे हैं। मैं अपनी खिलौने की अच्छे से रखवाली कर रहा हूँ, चौकीदारी कर रहा हूँ, अरे! वरना मेरे खिलौने चोरी हो जाएंगे। अरे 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 हाँ बच्चा, ऐसा ही करना। लेकिन देखना चोर बहुत बहादुर है, वो कैसे भी चोरी खिलौने चोरी कर लेंगे। नहीं, वो चोरी नहीं करेंगे। हाँ वो देखो मेरा क्या क्या खिलौने हैं मेरे पास। अरे भैया दिखाओ ना, कौन से खिलौने आपके पास तो? ट्रक, जेसीबी, ट्रैक्टर, फरारी कार थार। अरे भैया बहुत, अरे बाप, आपके पास तो बहुत खिलौने हैं। हाँ, मैं चोरी नहीं होने दूंगा एक भी खिलौना। अरे भाई देखना, चोर बहुत घूम रहे हैं। हाँ चोरी मत होने देना। हाँ अरे हाँ भाई ठीक है। हाँ ठीक है। अरे भाई हाँ ठीक है, देखना अच्छी खिलौने की अच्छे से चौकीदारी करना, नहीं तो खिलौने चोरी हो जाएंगे तुम्हारे। हाँ तुम टेंशन मत लो, तुम जाओ मार्केट में, मैं अपने खिलौने की अपने से अच्छी रखवाली करूंगा। हाँ भाई चलो मैं चलता हूँ। जाओ। अरे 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 भावेश, तुम सो रहे हो क्या? मेरे खिलौने कहाँ? अरे भाई तुम्हारे खिलौने गायब हो गए, यहाँ से कहाँ पर चले गए? मेरे खिलौने चोरी हो। अरे भाई रो मत, तुम्हारे तुम खिलौने कैसे चोरी हो गए? अरे भाई तुम मार्केट में गए थे और मैं सो गया था। अरे भाई लेकिन तुम्हारे सारे खिलौने तो चोरी हो गए, चोर ने सारे खिलौने चुरा लिए, लेकिन सिर्फ ये एक ही खिलौना रह गया। अब क्या करोगे तुम? अरे मेरे को मेरे खिलौने चाहिए। अरे भाई रो मत, अबे रो मत। अरे भाई रो मत, अरे भाई रुक। अरे भाई रो मत। चल तेरे हम खिलौने ढूंढेंगे, कहीं ना कहीं तो चोर ने रखे होंगे, नहीं तो चोर कहाँ पर नहीं तो खेल रहा होगा। हाँ चलो फिर। अरे भाई चलो भाई, ये काम करो, ये ट्रक को साथ में ले लो, ये ट्रक हमारे काम आ सकता है। चलो। अरे भाई ट्रक ले लो अपने साथ। अरे भाई ये क्या है? अरे भाई हमें एक खिलौना मिल गया। अरे भाई जेसीबी। क्या खिलौना? हाँ मेरी जेसीबी तो मिल गई। अरे भाई अपने हमारे पास खिलौने कितने हो गए? हमारे खिलौने हो गए 2, 1, 2। अरे भाई और कितने खिलौने चोरी हो गए तुम्हारे? और 4-5 खिलौने हैं। अरे भाई चलो जल्दी, नहीं तो चोर उसका बेचकर पैसे कमा लेगा, हमें खिलौने ढूंढने होंगे। अब मैं यहाँ से कैसे उतारूँ अपने ट्रक को? अरे भाई चलो एक काम करो, वहां से उतार लो कैसे भी। रुको मैं उतारता हूँ। उड़ा गया। हाँ भाई अरे भाई अरे भाई उतर गए। देखते। अरे भाई देखो यहाँ पर तुम्हारा दूसरा खिलौना। अरे भाई दूसरा खिलौना मिल गया। दूसरा खिलौना मिल गया। अरे भाई दूसरा खिलौना मिल गया। अभी भैया दूसरा खिलौना मिल गया। अरे भाई और कितने खिलौने तुम्हारे पास? ये भी खिलौना मिल गया तुम्हारा, ये भी मिल गया। अब तुम्हारे पास कितने खिलौने हैं? इससे अच्छा हमारे पास 3 खिलौने हो गए, 3। अरे भाई और कितना, और कौन से कार थे तुम्हारे पास? और भी कार थी, फरारी कार थी, ट्रैक्टर था, ट्रक था। अरे भाई चलो जल्दी, नहीं तो वो चोर बेचकर उससे पैसे कमा लेगा, हमें ढूंढना ही होगा खिलौना। हाँ मैं यहाँ पर रख देता हूँ सारे खिलौने। अरे हाँ भाई यहाँ पर ही रख दो, नहीं तो चोरी हो जाएंगे। चलो खिलौने ढूंढने चलते हैं। चलो। अरे भाई मिल गया भाई, हमें तो ट्रक मिल गया भाई। देखो बच्चों, ट्रक मिल गया भाई को। हाँ मुझे ट्रक मिल गया। अरे भाई इसे भी है कि नहीं, वहाँ पर रख दो, नहीं तो ये भी चोरी हो जाएगा। हाँ मैं यहाँ पर रख देता हूँ। अरे भाई अब तुम्हारे पास कितने खिलौने हो गए? 1, 2, 3, 4 खिलौने हो गए। अरे भाई चलो अब दूसरे खिलौने ढूंढने चलते, नहीं तो वो खिलौने भी चोरी हो जाएंगे, नहीं तो चोर चुरा कर उससे पैसे कमा लेगा। चलो जल्दी। चलो। अरे भाई तुम्हें क्या लगता है क्या पर होगे पड़े हुए? अरे भाई बच्चों देख सकते बच्चों, इसके मिलिट्री रैंक मिल गया। हाँ अरे भाई इसने तो, ये चोर ने चुरा लिया था इसको, अच्छा हुआ चोर ने बेचा नहीं, मिल गया वक्त से। हाँ चलो उसी से भी हम वहाँ पर रख दे। अरे नहीं, इसे हम सेफ जगह रखेंगे। चलो सारे खिलौनों को मेरे खेत में लेके चलते हैं। चलो। भाई 2 खिलौने तुम उठा लो, 2 खिलौने मैं उठा लेता। चलो इसे हम हमारे खेत में लेके चलते। अरे भाई वो तो रखिए, वो चोर चुरा लेगा, उसको भी ले लो ना। हाँ ले लेता हूँ। अरे भाई चलो जल्दी। भाई उठा के ले लो, नहीं तो चोर चुरा लेगा। इसे हमारे खेत में रख लेते हैं। हाँ चलो भाई जल्दी। रख दो हमारे खेत में, यहाँ पर रख दिए। भाई अब एक बार खिलौने गिन लो ना, कितने हो गए तुम्हारे? तो 1, 2, 3, 4, 5 खिलौने। और तुम्हारे पास कितने खिलौने थे? मेरे पास और भी 3 खिलौने थे। अरे चलो भाई जल्दी उसे भी ढूंढ लेते, नहीं तो चोर चुरा लेगा ना। हाँ अरे तुम्हें क्या लगता है कहाँ पर होगा खिलौना हमारा दूसरा वाला? मुझे लगता है अच्छा
अब मेरे पास कितने खिलौने हैं मैं देखता हूँ। अरे भाई देख लो। 1 2 3 4 5 खिलौने हैं। अरे भाई और खिलौने कितने थे तुम्हारे पास? मेरा ट्रैक्टर भी था। अरे भाई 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 बच्चे बच्चे रोमत बच्चे रोमत। अरे भाई मिल जाएंगे तेरे खिलौने, सारे के सारे खिलौने मिल जाएंगे बच्चे तेरे। मेरा ट्रैक्टर भी था, मुझे अरे भाई ट्रैक्टर भाई भाई चाहिए। तू मत रो भाई, चल चल जो ढूंढने चलते, नहीं तो चोर चोर आकर कमा लेगा उससे पैसे, नहीं तो तेरा हो जाएगा नुकसान। अरे भाई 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 ये देख सकते हैं फॉर्च्यूनर मिल चुकी है भाई। अरे बाप रे, ये अरे भाई किसने रखी? अरे भाई फॉर्च्यूनर मिल चुकी है बच्चे की, देख सकते हैं बच्चों, भाई की फॉर्च्यूनर मिल गई है। नहीं तो आप अपने खिलौने संभाल के रख लेना, नहीं तो चोर चुरा कर ले जाएगा। चलो बच्चे इसे रख देते हैं वहां पर, हमारे खेत में रख दे वहां पर उस खिलौने को। अंकल यहाँ पर रख देता हूँ। अरे भाई देखना तेरे पास कितने खिलौने होगा गिन लेना। 1 2 3 4 5 6 खिलौने हैं। 6। अरे भाई तुम्हारे पास 6 खिलौने हो गए क्या? चलो नहीं तो तुम्हारे पास कितने खिलौने थे? मेरे पास मेरा ट्रैक्टर भी था, ट्रैक्टर खो गया। अरे भाई भाई बच्चे रोमत बल, चल हम उन खिलौनों को भी ढूंढते हैं। चल उठा ले चल उठ। अरे भाई तुझे क्या लगता है कहाँ पर हो गए वो तेरे खिलौने? मुझे लगता है भाई मुझे दिख गए भाई, तुझे दिख गए। ये देख तेरी टैक्सी मिल गई। अरे टैक्सी मिल गई। अरे बच्चों बहुत मुश्किल से टैक्सी मिल गई बच्चों। आप अपने खिलौने संभाल के रख देना, नहीं तो टैक्सी ऐसे गुम जाएंगे। हाँ मेरे बच्चों, मेरे सारे खिलौने चोरी हो गए थे। हाँ भाई देख सकते हैं यहाँ पर टैक्सी मिल गई है बच्चों। भाई आप भी अपने बच्चों खिलौने संभाल के रख देना, नहीं तो चोर आके चोरी कर लेगा। हाँ ये हम सही सेफ जगह पे। अबे हमारे खेत में रख दे भैया, हमारे खेत में रख दे। देखो अब हम ये खिलौने गिनेंगे। एक बार गिन लो भैया, गिन लो। देखो 1 2 3 4 5 6 7। भाई फिर से गिनो एक बार। अब मुझे लगता है तुमने गलती कर दी। 1 2 3 4 5 6 7 खिलौने। अरे भाई 7 खिलौने है क्या? तुम तो बोलते 8 थे, और तुम्हारे 2 खिलौने शायद मुझे को लगता है कहीं पर हो गए। चलो देखते ढूंढते। चलो इधर देखते इधर। हाँ चलो भाई चलो देखते। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे खिलौने कहाँ पर हो गए? मुझे लगता है चोर ने यही कहीं छुपाए होंगे। अरे भाई दिख तो नहीं रही है। चलो मेरे पीछे आओ। अरे बच्चों आप अपने खिलौने संभाल के रख देना, नहीं तो इस बच्चे की जैसे आपके खिलौने भी चोरी हो जाएंगे। 1 2 3 4 5 6 7 बराबर है खिलौने। हाँ बराबर है। चलो तेरे दूसरे खिलौने ढूंढते कहाँ पर है। पर भाई मेरी फरारी कार मिल गई बच्चों। बच्चों देख सकते हैं बच्चे की फरारी कार मिल गई। कितनी अमेजिंग कार है बच्चों फरारी के, देख सकते हैं उसके स्टेपनी भी लगी हुई है। आपकी फरारी को स्टेपनी लगी हुई है क्या? हाँ ये देखो स्टेपनी भी है इसको। भाई देख सकते हैं बच्चों। अब हम इसको लगा देते हैं, टायर पंक्चर हो गया तब निकालेंगे। चल बच्चे अपनी इसको हमारे खेत में रख देते हैं, नहीं तो ये भी चोरी हो जाएगा। खिलौना मिल गया। रख दे बच्चे वहाँ पर रख दे, नहीं तो वो भी चोरी हो जाएंगे ना बच्चे तेरा खिलौना। अब बच्चे एक बार गिन लेना तेरे खिलौने कितने हो गए तो। 1 2 3 4 5 6 7 8। अरे भाई 8 खिलौने बच्चे के हो चुके हैं। और कितने खिलौने हो गए बच्चे तेरे चोरी? अभी हो गए कितने देखते हैं। 1 2 3 4 5 6 8। भाई और कौन से खिलौने हैं तेरे पास? चल देखते ना। हाँ अरे चल बच्चे तेरे और खिलौने गिन चुके हैं, उसको भी देखते हैं। चल ट्रैक्टर ढूंढना है मुझे। अरे भाई चल देखते हैं। भाई रुक। यहाँ पर देख झाड़ियों में होगा। पिछली बार इसमें ही था। देखता हूँ। अरे भाई यहाँ पर तो कुछ नहीं है। अरे भाई कहाँ पर होगी तेरा खिलौना? चलना देखते हैं भाई, झाड़ियों में ही देख। पिछली बार तेरा खिलौना झाड़ी में ही छुपा हुआ था, किसी चोर ने चुरा लिया था। और देख यहाँ पर मिलता है कि इधर भी देख ले। नहीं है। अरे भाई अरे कहाँ पर होगा? अरे भाई उधर झाड़ी उधर होगा मेरे को लगता है। ये क्या है? ये तो अरे बच्चों देख सकते बच्चों ट्रैक्टर मिल चुका है जॉन डियर का। हाँ बच्चों। अरे बच्चों आप अपने खिलौने संभाल के रख लेना, नहीं तो इस बच्चे की तरह आपके खिलौने भी गुम जाएंगे। बच्चे एक बार तेरे खिलौने गिन ले कितने हैं तो। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 हो गए। अरे बच्चे के 9 पूरे खिलौने मिल चुके हैं बच्चों। क्यों बच्चों? अरे भाई अब इतने सारे खिलौने का क्या करेगा तू? मैं इसको और रखवाली करूंगा। हाँ भाई इसको तू अब और रखवाली देख, पिछली की तरह सो मत जाना, नहीं तो फिर से तेरे खिलौने चोरी हो जाएंगे। धन्यवाद।